बनाएंगे हम अरबी के पत्ते। अरबी के पत्ते बनाने के लिए हमने लिए 2 से 50 ग्राम अरबी के पत्ते और 2 से 50 ग्राम हमने बेसन लिया है। हमारे पास है कुछ मसाले, 2 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच लाल मिर्च और आधा चम्मच मेथी, 1 चुटकी हींग लेंगे। इसे हम बघार में इस्तेमाल करेंगे, जीरे का और मेथी का और हींग का। ये ग्रेवी के लिए हमने कुछ मसाले लिए हैं, 8-10 लहसुन के जवे हैं, 5 लाल मिर्च है, 1 बड़ा प्याज है, 2 हरी मिर्च है जो हमने बारीक बारीक काट ली है और 1 इंच अदरक का टुकड़ा है और 1 टमाटर है। इस बेसन का हम घोल बनाएंगे और इसमें डालेंगे हरी मिर्च और आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला, आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च, आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और बाकी जो मसाले बचे हैं इनको हम ग्रेवी में इस्तेमाल करेंगे। और आधा चम्मच डालेंगे हम नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल लीजिए। इसे मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका घोल बनाएंगे। हमें ऐसा घोल चाहिए और घोल बनकर तैयार है। थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं तो इसका बेसन है वो थोड़ा फूल जाएगा। इसमें ये कढ़ाई रख दी है मैंने, इसमें डाला है 1 गिलास पानी और मेरे पास ये छन्नी है, मैं इसके ऊपर रख देती हूँ छन्नी को। इस तरह ऐसे पानी को बॉयल आने देते हैं। ये हमने प्याज, लहसुन, अदरक को पीस लिया है और लाल मिर्च को, और ये हमने टमाटर पीस लिया है। मैंने पत्ता रख लिया है ऐसे उल्टा करके इस तरह से, और इस पर लगाएंगे हम बेसन का पेस्ट। ये होल हो रहा है, इसे होल के ऊपर रखेंगे। और इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे। और ये जो हमने फोल्ड किया है ऊपर वाला हिस्सा, इसे ऊपर रखेंगे। ये बनाकर रखते जाएंगे। इसकी डंडी भी है ना, डंडियों को तोड़ लेना चाहिए। पानी में बॉयल आ चुका है। अब हम पत्तों को उबालने के लिए रखेंगे। पत्ते का ये वाला जो सिरा है ये ऊपर रहना चाहिए। पत्तों को हम ढककर 20 मिनट के लिए मीडियम गैस पर रख देते हैं। अब हम देखते हैं कि हमारे पत्ते हुए कि नहीं। थोड़ा कच्चे हैं, हम इन्हें पलट देते हैं।
5 मिनट के लिए और रख देते हैं। गैस बंद कर देते हैं। अब देखते हैं। पत्ते हमारे बॉल के तैयार। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद हम इसके पीस काटेंगे, गोल गोल पीस काटते हैं। हमारे ठंडे ऊपर तैयार है। अब हम इन्हें काट लेते हैं। मैंने 1 बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है और तेल गरम हो जाए तो हम अपने पत्ते फ्राई करेंगे इसमें। अब हमारा तेल गरम हो चुका है। हम अपने पत्ते के डालेंगे और गैस को हम मीडियम कर लेंगे। पत्तों को फ्राई कर लिया है। इन पत्तों को हम बाहर निकालते हैं। इसी कढ़ाई में हम 2 चम्मच तेल और डालेंगे। गैस हमारी मीडियम है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब 1 चुटकी हम हींग डालेंगे। जीरा डालेंगे। जीरा चटक चुका है। अब इसमें हम मेथी डालेंगे। गैस को हम हल्की कर लेंगे। और इसमें हम अपना पेस्ट डालेंगे अदरक लहसुन का। ये टमाटर का पेस्ट। गैस को हम अब तेज कर लेंगे। ये हल्दी पाउडर है। ये धनिया पाउडर है। ये लाल मिर्ची, ये गरम मसाला है। इसे हम बाद में डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। हमारा मसाला भून चुका है। तेल और मसाला अलग हो गया है। अब इसमें हम 2 गिलास पानी डालेंगे। एक बॉयल आ जाए उसके बाद हम अपने पत्ते डालेंगे इसमें। बॉयल आ चुका है। अब हम अपने इसमें पत्ते डालेंगे और हल्की गैस कर लेंगे। मीडियम गैस पर इसको 5 मिनट पका लेंगे और ढक के रख देते हैं। क्योंकि हमारा मसाला पक चुका था और पत्ते फ्राई करे हुए थे, इसलिए हमें इस ग्रेवी को ज़्यादा नहीं पकाना है। 5 मिनट हो चुके हैं। अब हम अपना ढक्कन उठा के देखते हैं। पत्ते बनकर तैयार है। अब इसमें हम अपना गरम मसाला डाल देंगे।